નમસ્કાર દર્શક મિત્રો, અતિથિમાં ફરી એકવાર આપનું સ્વાગત છે. અતિથિ એટલે એવો કાર્યક્રમ કે જે કાર્યક્રમમાં વિશિષ્ટ વ્યક્તિત્વ સાથે આપની મુલાકાત કરાવીએ છીએ અને તેમની સાથે વાતો કરીએ છીએ. અંતરંગ આજે કેવું વિશિષ્ટ વ્યક્તિત્વ અમારી સાથે હાજર છે. અતિથિ કાર્યક્રમમાં આટલા બધા શોઝની અંદર આપણે અલગ અલગ સેલિબ્રિટીઝને જોયા છે, પરંતુ અત્યારે અમારી સાથે જે ગેસ્ટ હાજર છે, કદાચ એ ગેસ્ટ, એ નામ, એ ચહેરો, એ પોતાની જ એક અલગ ઓળખાણથી, પોતાના અલગ એચિવમેન્ટથી દરેકે દરેક હિન્દુસ્તાનીઓના દિલો દિમાગ પર રાજ કરે છે, ચાહે નવી જનરેશન હોય કે જૂની જનરેશન. પરંતુ આ નામ અથવા તો ચહેરાનો સ્કેચ આવે અને સીધું જ આઈડેન્ટિફાય થઈ જાય છે કે યસ, હી ઇઝ કિરી કિરમાની. કિરમાની, આપકા સ્વાગત હૈ કાર્યક્રમ. બહુ બહુ શુક્રિયા જનાબ. કિરી સાહેબ, સબસે પહેલા પૂછના ચાહુંગા કે એક આઈડેન્ટિટી, મતલબ યે નેચરલ હો ગયા, યે ઇસમે કુછ કર ભી નહીં સકતે થે, લેકિન જો એક બોલતે ના કે આપત્તિ કો અવસર મેં પલટ દેતે, એક હો ગઈ આપત્તિ હુઈ કુદરતી, લેકિન કહીં જાકે ઉસકો બના દી અપની પહેચાન. જી દેખિયે, યે હુઆ સિલસિલા 1981 મેં હુઆ, ઓકે, જબકે મેરે બાલ યહાં સે ઝડને લગે, સાફ હોને લગા મેં, તો મેને ઉમરા કરને કે લિયે મક્કા મદીના ગયા 81 મેં. દુબઈ સે હોતે હુએ વહાં પે જો ક્રિકેટ ખેલી જાતી થી, શારજા ક્રિકેટ ટૂર્નામેન્ટ, તો 81 સે શરૂઆત હુઈ થી વહાં સે. તો હમને વહાં સે ઉમરે કે લિયે મક્કા મદીના ગયા, ઓર વહાં પે હમને પૂરે અપને રિચ્યુઅલ્સ ખતમ કરતે હુએ હમને સાફ હો ગયે, અપને બાલ જીતને ભી થે બાલ હમને નિકાલે. ઓર વાપસ જબ આયે તો એક સ્કૂલ ટૂર્નામેન્ટ બેંગલોર મેં હમને ઇનોગરેટ કિયા, તો મીડિયા વાલાઓને એસી હી હમારી તસવીર પેપર મેં છાપ કર ઉસને કહા, કેપ્શન યહી દિયા કે યુલ બ્રાઇનર ઓફ ઇન્ડિયન ક્રિકેટ. તો વો જરા થોડા બહુત હી તેઝી કે સાથ દિમાગ કે અંદર ઘુસ ગઈ બાત. તો યુલ બ્રાઇનર જો થે હોલીવુડ કે બહુત હી માને હુએ એક્ટર, ઓર બિલકુલ સાફ, બિલકુલ સાફ ઉનકા હેર સ્ટાઇલ થા, ઓર મુચ્છી દાઢી કુછ નહીં થી, બસ ફરક યહી થા કે હમારા પાસ મુચ્છી ઓર દાઢી થી સાથ મેં. તો ઇસકો હમ મદ્દેનજર રખતે હુએ હમને કહા કે ભાઈ હમ જરા અલગ ક્રિકેટર નજર આને કી કોશિશ કરેંગે ઓર દેખેંગે કે ભાઈ યે હેર સ્ટાઇલ જો હૈ યે ચલેગા યા નહીં ચલેગા. તો બોટમ લાઇન યે હૈ કે જો ભી દેખા ઇસ હેર સ્ટાઇલ કો તારીફ કરને લગા કે ભાઈ યાર આપકા બહેતરીન સર નજર આ રહા હૈ, જો આપ બાલ કે સાથ જો નજર આ રહે થે ઇસે યે બહેતર નજર આ રહે હૈ આપ ઇસમે. તો હમ હર કોઈ એનકરેજ કરને લગા કે આપકા અચ્છા સા ગોલ સા સર હૈ, જિસમે કોઈ ડેન્ટ્સ નહીં હૈ, બમ્પ્સ નહીં હૈ, અચ્છા નજર આ રહા હૈ. તો યે એનકરેજમેન્ટ હમને, કઈ કઈ લોગો ને બાલ બઢા કે અપની આઈડેન્ટિટી અલગ બનાઈ આપને, બાલ સાફ કરકે, સાફ કરકે, સાફ કરકે. આપ દેખિયે, બિલકુલ બિલકુલ પીચ પે આ જાતે, યહાં પે મેરે કો ઓર આગે ભી કહેને દીજીએ કે યે એક સ્ટાઇલ બન ચુકા હૈ, યે એક ટ્રેન્ડ આ ચુકા હૈ, સબકો પતા નહીં હોની ચાહીએ કે ભાઈ મેં સબસે પહેલા હેર સ્ટાઇલ જો કાયમ કિયા, મેં 81 સે એસા હું. હા જી, આપ યે નહીં સમજીએ કે આપ લોગ સ્ટાઇલ શરૂ કર રહીએ, ચાહે કોઈ એક પ્રેસિડેન્ટ ભી હૈ કોઈ કન્ટ્રી કા જો ઇસી હેર સ્ટાઇલ મેં હૈ. હા જી, તો આજકલ હર કોઈ અભી ક્યા કહે, ટ્રેન્ડ શરૂ કરને કા બતાયા કિરી સાહેબ આપને, બહોત સારા ટ્રેન્ડ આપને અપની કારકિર્દી મેં ભી શરૂ કિયે થે. મેરે હિસાબ સે આજ કી તારીખ મેં ભી જબ ભી બાત હોતી હૈ વિકેટ કીપર કી, બહોત બઢિયા બહેતરીન પ્રદર્શન તો આપકા થા, લેકિન ઉસમે જો અગર કોઈ ક્રિકેટ જાનતા હૈ ઓર વિકેટ કીપર કે બારે મેં અગર કોઈ આદમી અભ્યાસ કરતા હૈ, કોઈ સ્ટડી કરતા હૈ, શાયદ લેગ સાઇડ, અપની લેફ્ટ સાઇડ, લેગ સ્લિપ કે સાઇડ ડાઇવ મારને મેં આજ તક કિરમાની સાહેબ કા કહીં જોડ મિલા. જી દેખિયે, દેટ વોઝ યોર આઈડેન્ટિટી. આઈ થિંક મેરે હિસાબ સે વો ગોડ ગિફ્ટ થા, વોટ એવર આપ. જી જી, બિલકુલ, મેં ઉસકા જવાબ દેના ચાહુંગા આપકો કે યહાં પે જો ભી હું મેં, યે એક કુદરતી દેન થી મુઝે. જી,
जो उछलने कूदने की या लेग साइड पे चाहे वो ऑफ साइड पे हो, अब यहाँ पे ये कहना चाहूँगा मैं कि एक विकेट कीपर की काबिलियत जो जानी जाती है या जांची जाती है टू जज अ विकेट कीपर, उसको स्पिनर्स पे जज किया जाता है। जब वो ऊपर खड़े रहता है स्पिनर्स को, वहीं पे उसकी काबिलियत जांची जाती है। और मैं बड़ा खुशकिस्मत रहा बेंगलोर में होने की वजह से, कर्नाटका में होने की वजह से, जहाँ से दो लीजेंडरी ऑल टाइम ग्रेट स्पिनर्स इन द वर्ल्ड वहाँ से निकले, और उनके नाम हैं एरापल्ली प्रसन्ना और चंद्रशेखर, बी एस चंद्रशेखर। तो ये चंद्रशेखर तो एक फ्रीकी फास्टेस्ट लेग स्पिनर इन द वर्ल्ड, मैं उनको खिताब दिया। मैं इनकी बदौलत मैंने विकेट कीपिंग सीखी बचपने से ही अनऑफिशियली। इनकी ये जब स्टेट खेल रहे थे और इंडिया को भी खेल चुके थे दो, तो मेरे कोच ने के की तारापुर ने अनऑफिशियली टैलेंट देखते हुए, मेरा काबिलियत देखते हुए एनकरेज किया उन्होंने, तो हमने वहाँ से शुरुआत की। तो उसके बाद जैसे जैसे मैं उनके स्टैंडर्ड्स पे आना बहुत अहम था मुझे, उनकी बॉलिंग के स्टैंडर्ड्स पे मेरे को ऊपर आना ज़रूरी था, ये उन्हीं की बदौलत मेरी विकेट कीपिंग के स्टैंडर्ड्स ऊंचे हुए। उसके बाद जब मैं इंडिया को खेला तो बिशन सिंह बेदी का शामिल होना और ये तीन महान ऑल टाइम ग्रेट स्पिनर्स इन द वर्ल्ड, आज तक उनके मुकाबिल कोई नहीं आया। मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन यही है, मैं यहाँ रोकूंगा। आपने बताया कि ऑल टाइम ग्रेट थ्री स्पिनर्स, बात करें स्पिनर्स में और आपके वक्त जो भी क्रिकेटर्स थे, चाहे गेम के बारे में हो, टेक्निक के बारे में हो, एटीट्यूड के बारे में हो, शायद ऑल टाइम ग्रेट क्रिकेटर्स, क्या क्या आपको लगता है कि दैट इज अ लेकिंग ऑफ द वर्च्यू ऑफ रियल गुड क्रिकेटर्स आज की जनरेशन में? व्हाट आर द रीजंस? क्रिटिसाइज करना नहीं चाहता मैं, लेकिन क्या क्या रीजन क्या लगता है आपको? जी देखिए, ऑल टाइम ग्रेट या महान खिलाड़ी जो भी होता है, चाहे किसी भी फील्ड में क्यों न हो, वो ही इज बॉर्न, वो पैदा होता है, काबिलियत के साथ पैदा होता है, उसको बनाया नहीं जाता है, वो उसको तराशा जाता है। ए डायमंड वेयर एवर विल शाइन, उसको तराशना है, पत्थर को तराशना है कि बदौलत चमकता है वो। तो उस लिहाज से मैं समझता हूँ कि ये जितने भी ऑल टाइम ग्रेट पैदा हुए हैं, पैदा ही हुए हैं, और ये इनको तराशा गया, इनका टैलेंट जांचा गया और उनके कोचेस वहाँ वहाँ से उनको उभारे। तो ये हमारे मतलब कि आज की तारीख में उस तरह से तराशे नहीं जाते, अगर उसको मैं अलग तरीके से नहीं, इस जमाने में भी तराशा जा रहा है, इस जमाने में भी। अब देखिए सचिन तेंदुलकर, हमारे बाद का एरा जो आया सचिन तेंदुलकर का आया, गंगुली का आया, ड्राविड का आया, कुंबले का आया, लक्ष्मण का आया, ये सब इनमें काबिलियत थी, लंबे नाम कमाए, लंबी क्रिकेट खेलें, इसमें इनमें कुदरती देन थी, मगर ये डेवलप किए गए, इनको तराशा गया उस तरीके से। तो हमारे ज़माने की बात अलग है, हमारे ज़माने की बात एटीट्यूड, अप्रोच, एप्लीकेशन बिल्कुल अलग ही था, इस ज़माने का अलग है, ज़मीन आसमान का फ़र्क है हमारे ज़माने और इस ज़माने की क्रिकेट और इस ज़माने की सोच में। आप क्या मानते हो कि सिलेक्शन कमेटी में जब क्राइटेरिया देखा जाता है कि सिलेक्शन कमेटी में वो सीनियर लोग होने चाहिए, सीनियोरिटी इज बेसिक क्राइटेरिया फॉर सिलेक्टर्स? या तो मेरा सीधा सवाल, ब्लंट क्वेश्चन है, यू हैव फुल राइट, आप उसको अगर एक्सक्यूज करना चाहे तो भी, कि जैसे सिलेक्शन कमिटी के डिसीजन में भी कई बार क्वेश्चन मार्क होते हैं, ऐसे ही सिलेक्टर के सिलेक्शन के ऊपर भी बहुत सारे क्वेश्चन मार्क, क्या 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 क्राइटेरिया होना चाहिए? आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट सिलेक्शन, आई एम टॉकिंग अबाउट सिलेक्शन ऑफ सिलेक्टर्स। जी बिल्कुल, जस्ट बिकॉज ऑफ कि ही इज फ्रॉम दिस जोन, ही इज फ्रॉम दैट जोन। आपका सवाल जो किए हैं मैं बिल्कुल समझ चुका हूं मैं, और कहना यही चाहूंगा कि देखिए सिलेक्शन कमेटी पहले इट वॉज ऑन वोटिंग सिस्टम पे था, रोटेशन बेसिस पे था,
जबकि मुझे चुना गया चेयरमैन सिलेक्शन कमेटी जब गंगुली कप्तानी कर रहे थे. तो ये सारे एसोसिएशंस मिलके बोर्ड बनती है. तो यहाँ पे वोटिंग सिस्टम होता है रोटेशन बेसिस पे. साउथ जोन पांच जोन जो हैं वो रोटेशन बेसिस पे आता है. तो वो रोटेशन बेसिस पे मेरा नंबर भी आया था साउथ की तरफ. अब जो है जबकि दो साल पहले फिर से साउथ के ऊपर ही आया टर्न. उसी पॉलिसी पे मेरा टर्न था चेयरमैन सिलेक्शन कमेटी बनने का. मगर वहां पे पॉलिसी की बदल हुआ. वहां पे बोर्ड ने पॉलिसी बदलाई और कहा कि भाई ये प्रेरोगेटिव जो है मैनेजमेंट का होनी चाहिए, बोर्ड की तरफ से होने चाहिए, रोटेशन पे नहीं आनी चाहिए. तो पॉलिसी बदली और ये पूरा मैनेजमेंट पे है. टारगेटेड चेंज हुआ ही आपको लगता है कि? नहीं नहीं नहीं, ये इसके ऊपर मैं इसका जवाब नहीं दे पाऊंगा क्योंकि बोर्ड की सोच क्या होती है हमें पता नहीं है. किस किस्म की सोच होती है, किस तरीके के इनके सिलेक्शन होते हैं, किस मेयार पे ये सिलेक्ट करते हैं, ये अंदरूनी बात है, ये अंदर का मामला है. जो तो, के सामने कहना मुझे. नहीं नहीं बिल्कुल नहीं. तो हम ये पूरा मैनेजमेंट की गिरफ्त में आ चुका है. तो हूएवर दे डिसाइड एज द सिलेक्शन कमेटी इट इज एंटायरली द बोर्ड्स प्रेरोगेटिव. यहाँ रोकूंगा, वक्त हुआ एक छोटे से ब्रेक का. दर्शक मित्रों खूब ज रसप्रद बात ने क्या खुली ने बिल्कुल बोलवामां जे माहिर छे अने जे दिलमां होय छे ते बिल्कुल ब्लंट कहे छे देवा किरमानी जी साथे वात करीशुं एक नानकडा विराम बाद. વિરામ બાદ ફરી એકવાર સ્વાગત છે આપનું કાર્યક્રમ અતિથિમાં. વાત કર્યા છે આપણે કિરમાણીજી સાથે. કિરમાણી સાહેબ આપને બતાયા કે સિલેક્શન કમિટી કા ખુદ કા એક કેલ્ક્યુલેશન હોતા હૈ, ઉનકે એક પેરામીટર્સ હોતે હૈ, જો પેરામીટર વક્ત પર બદલે ભી જા સકતે હૈ. જી જી બિલકુલ બિલકુલ બિલકુલ. અભી બાત આતી હૈ સિલેક્શન સિલેક્ટર્સ કી સિલેક્શન કી બાત. અભી મેં સીધા આતા હું પ્લેયર્સ કે સિલેક્શન મેં. મેં સીધા સવાલ પૂછતા હું आपके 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 इंडस्ट्री के साथ ही जुड़ा हुआ पार्थिव पटेल. बिल्कुल कंपेयर किया जाए दिनेश कार्तिक के साथ, पार्थिव इज फार हेड नंबर ऑफ फिगर्स में अगर देखे जाए. फिगर्स के साथ मैं आपको बता सकता हूं कि दो सीजन, लास्ट दो सीजन, लास्ट दो साल, पूरा जो कैलेंडर है उसके अंदर द बेस्ट परफॉर्मेंस. एक ही बात कही जाती है, साउथ के सिलेक्टर्स बैठे हैं, वेस्ट के खास करके गुजरात के विकेट कीपर को मौका नहीं देंगे. आप आज गुजरात में ही है, इस धरती पर बैठ के मैं अपेक्षा करता हूं कि आप हमें जवाब दीजिए, हमारे व्यूअर्स को जवाब दीजिए कि क्या कमियां है खास करके पार्थिव की. फिगर पे, टेबल पे बहुत सही दिखता है पार्थिव, लेकिन जब भी गुजरात के करोड़ों लोग देखते हैं कि सिलेक्शन हुआ, नाम पार्थिव का है नहीं, कहीं बू आती है समथिंग इज रॉन्ग. वैसे तो बो सारे देश में महकती है, हर किस्म की बो जी. तो यहाँ पे कहना ये चाहूँगा कि अगर पार्थिव पटेल और दिनेश कार्तिक में इनमें कंपेयर किया जाए तो पार्थिव पटेल टीम से बाहर होने की वजह यह थी कि उनका प्रदर्शन सही नहीं था उस वक्त जबकि वो बाहर हुए टीम के. तीन टेस्ट मैचेस लगातार उनको चांस दिया गया और वो प्रदर्शन सही दिखा नहीं पाए, चाहे कोई भी वजह थी वो जो भी है. तो उनकी जगह पे दिनेश कार्तिक आए जो बेहतरीन डोमेस्टिक प्रदर्शन दिखा रहे थे और जिसकी बिना उनको सिलेक्शन इंडियन टीम में दाखिल किया गया. और वो साथ साथ साउथ अफ्रीका में बहुत ही बेहतरीन प्रदर्शन दिखाए और साथ साथ में उनकी काबिलियत ये थी जो पार्थिव पटेल के आगे थी कि वो बेहतरीन इतने इलेक्ट्रिफाइंग फील्डर हैं और किसी भी पोजीशन पे वो बैटिंग कर सकते हैं और किसी भी समय पे वो
मैच विनर हो सकते हैं, इतनी काबिलियत है जहां पे ये इनका प्लस पॉइंट है, मेरे नजरिए से कर रहा हूं ये मैं, ठीक है। तो इसी की बदौलत दिनेश कार्तिक को प्रेफर किया गया। अब देखिए यहाँ पे बिल्कुल अगर विकेट कीपिंग और बैटिंग एबिलिटी में अगर देखा जाए, दोनों भी एक ही मेयार के हैं। किसी मौके पे पार्थिव पटेल इस टाइम पे उनका बेहतरीन प्रदर्शन है बैटिंग में, नो टू वेज अबाउट इट। विकेट कीपिंग में भी उतनी काबिलियत उन्होंने बेहतरीन दिखाई है, प्रदर्शन दिखाई है। सीजन थोड़ा सा कमजोर रहा दिनेश कार्तिक का, उस कमजोरी में रिद्धिमान साहा को लिया गया श्रीलंका के तौर पे, दोनों को हटाकर। अब किस बिना लेके गए रिद्धिमान साहा को, विद ड्यू रेस्पेक्ट कह रहा हूं मैं ये, आई एम विदाउट एनी प्रेजुडिस टू एनी बॉडी, दीज आर द फैक्चुअल्स विच आई वुड लाइक टू पुट इट अक्रॉस टू द व्यूअर्स। It gives me an opportunity to educate whatever little experience I have. ठीक है? तो on those basis, Dinesh Karthik, to me, he is the best fielder in the country today. He can be utilized anywhere into the team when it comes to. That's why. अगर धोनी कहीं rest लेना चाह रहे हैं, तो Dinesh Karthik is the man. To take place, और कोई बल्लेबाज या कोई फील्डर या किसी अच्छे खिलाड़ी की कमी महसूस कर रहे हैं या इंजरी लिस्ट में आ गई है ऑन द टूर, तो दिनेश कार्तिक इज द मैन टू टेक प्लेस इन ऑल एस्पेक्ट्स ऑफ द गेम। सो ऑन ऑलराउंड बेसिस दिस इज वेयर दिनेश कार्तिक इज प्रेफर्ड अकॉर्डिंग टू मी। ओके, फाइन। बैक डेज में चले जाते हैं, पीछे जा रहे हैं। हाँ, पीछे वापस, अच्छा है ना वो, ठीक है। ओके, के पीछे भी जरा देखना है कौन आ रहा है पीछे से या कौन टक्कर मारने वाला है। 83 अगर एक सेकंड के लिए आंख बंद कर दे, 83 मुझे मालूम है कि वो होते चले गए। मैं थोड़ा रिवाइंड अभी, बिल्कुल 83 वर्ल्ड कप, शायद आज तक वो मौका हिंदुस्तान के किसी प्लेयर ने हिंदुस्तान की जनता को दिया नहीं उस तरह की खुशी देने का। बिल्कुल जनाब, बिल्कुल, ये मेरे लिए बायस फख्र की बात है जो 28 साल के बाद आप पूछ रहे हैं कि 83 वर्ल्ड कप में क्या हुआ। जी वही सवाल है ना आपका, कैसे जीते हमने, वही पूछ रहे हैं ना। बिल्कुल बिल्कुल, अब यहाँ पे बिल्कुल साफ सीधी बात है कि हमने पहला मैच जो खेला 83 का, बहुत ही समेटते हुए, टाइम का समय बहुत ही उसकी नज़ाकत को देखते हुए मैं समेट रहा हूँ सारा वर्ल्ड कप का हाईलाइट नज़ारा जो कहते हैं। तो उस सिलसिले में पहला मैच जो हमने खेला वो रेनिंग वर्ल्ड चैम्पियंस वेस्ट इंडीज, जो 75 इनॉगरल साल में जीते, उसके बाद 79 में जीते और 83 में वो हैट्रिक की सोच में शुरुआत किए। तो हमने जो पहला मैच खेला, हम चौथी कमज़ोर टीम थे सारे कंपटीशन में, एक्सपीरियंस के लिहाज से भी कमज़ोर थे और तजुर्बे के भी लिहाज से कमज़ोर थे, जिम्बाब्वे, श्रीलंका, ईस्ट अफ्रीका और इंडिया, ये चार वीकर कंट्रीज खेल रहे थे इस कंपटीशन में। तो हमने जो पहला मैच, हम ये ग्रुप वेस्ट इंडीज़ के ग्रुप में थे, पहला मैच प्रूडेंशियल वर्ल्ड कप का हमारा ओल्ड ट्रैफर्ड पे वर्ल्ड चैंपियंस के खिलाफ, कॉम्प्रहेंसिव हमने इनके ऊपर इनको हराया। तो ड्रेसिंग रूम में बैठे थे हम, हाँ जीत गए यार, बहुत बड़ी खुशी की बात है, हम लोग खुशियां मना रहे थे ड्रेसिंग रूम में चेंज करते हुए। एकाएक एक खिलाड़ी उसमें से जोरदार चीख मारी और कही कि यार हम वर्ल्ड चैंपियंस को हराया। कहते ही सारे के सारे चौंके और सारे के सारे एक आवाज में ये बोल के जो चीख मारे वहां पे, तो सारे के सारे दरवाजे शॉट इन द आर्म टू ऑल ऑफ अस, हे यार हमने वर्ल्ड चैंपियंस को, सारे के सारे बड़े उसके साथ हौसले के साथ, बड़े क्या बोलते हुए एटीट्यूड सबका बिल्कुल शानदार, मॉरल विक्ट्री जैसा, मॉरल बूस्टर जैसा हुआ, दैट वाज द टर्निंग पॉइंट फॉर ऑल ऑफ अस। वहां से मैच बाय मैच
Or Kapil Dev is a man of action. What again next? Man of action. Kam alfaz, more of action. Aur jaisa ki wo kehte hain Paul Molitor to jawab nahi jo bolte hain na waise hi unhone kaha ki bhai jawano chhodne ka nahi bas excuse me to wahan pe hum saat seniors khiladi the us team mein ji Kapil Dev was a junior to humne sare ke sare we were playing for the country not for Kapil Dev हमने सोचा कि भाई बिल्कुल छोड़ने का नहीं है नो ईगोस विद इन आवरसेल्व्स हम खेल रहे हैं वर्ल्ड कप जीतने के लिए दूसरी बार हमने हरा दिया वेस्ट इंडीज को अभी पीछे देखने का नहीं है तो चले वहां से हम तो जो भी हमने किया एज अ टीम किस्मत जो कहते हैं ना लेडी लक हर एक्टिविटी में आनी चाहिए हर एक के साथ जब भी आपकी कामयाबी सामने और वो रिजल्ट देखा हिंदुस्तान बिल्कुल, बिल्कुल बिल्कुल आपका एक वर्ड में रिपीट करना चाहूंगा आपने बहुत ही अंदर से जो बात थी वो आपने बोल दी अभी यू सेड वी वेर प्लेड फॉर कंट्री नॉट फॉर कपिल देव नाउ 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 माय नेक्स्ट क्वेश्चन इज आपको लगता है कभी कभी कि उसके बाद या तो आज के परिपेक्ष में अगर देखा जाए परफॉर्मेंस कहीं ना कहीं कैप्टन के लिए खेला जाता है कभी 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 ये डाउट आता है हमारे सभी व्यूअर्स को जो लोग मैच देखते हैं उनको भी आता है कहीं कैप्टन के साथ अगर कुछ अनबनी हो गई है परफॉर्मेंस पे असर होता है जी जी तो मैं ये नहीं सोचता कि भाई और ये भी नहीं बोलना चाहूँगा ना कहना चाहूँगा जो देखता हूँ वो कहता हूँ मैं तो मैं नहीं समझता कि इस दौर में कोई भी कप्तान के लिए खेल रहा है या कप्तान की खुशी के लिए खेल रहा है नहीं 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 ये किसी की सोच आ ही नहीं सकती कोई भी खिलाड़ी की किसी भी डिसिप्लिन ऑफ स्पोर्ट्स में बस देश का ही नाम रहता है देश का नाम और साथ में दूसरे भी एस्पेक्ट्स आते हैं उसमें उसको मद्देनजर कर फिक्सिंग को कितनी गंदी गेम गिनते हैं आप फिक्सिंग जो होता है कितना गंदा है जी जी आप मुझे फिक्स तो नहीं करना चाह रहे ना नहीं, अभी नहीं करना चाहते ये सवाल में नहीं। मेरे को स्पॉट फिक्सिंग कर रहे हैं आप नहीं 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 बोलने का मकसद ये है कि देखिए यहाँ पे मैं इस टॉपिक को नज़रअंदाज करना चाहूँगा क्योंकि ये बहुत ही गहराई में बात होती है इसकी और हम मैं इसमें कोई कमेंट करना नहीं चाहूँगा क्योंकि आज तक किसी ने भी प्रूफ नहीं दिखाया कि भाई ये मैच फिक्सिंग में पकड़ा गया है बोल के कोई भी प्रूफ सिवाय हैंसी क्रोनियो के ताल्लुक से वो एक ही शख्स था जो मैं कहूँगा कि जेंटलमैन क्रिकेटर था जिस तरीके से उसकी इंक्वायरी हुई मैच फिक्सिंग की yes, faced. It was as transparent as a glass. And he admitted that is being a gentleman and was apologetic. माफी मांगा रोते हुए सारी दुनिया देख रही है And unfortunately, he is a gentleman who said, मैं कौन से मौके पे मेरा बुरा टाइम आ गया था जिसकी बदौलत मेरे को ललकारा गया और मैं उसका शिकार बना और मुझे इसमें बहुत शर्मिंदगी है कि मैं शिकार बन चुका यहाँ रोकूंगा दर्शक मित्रों बात करिए छे किरमाणी जी साथ छेल्लो पार्ट हवे छेल्ली 7 मिनिट एक नानकड़ा विराम बाद विरामत फरी एक बार स्वागत है आपनु कार्यक्रम अतिथिमा किरमाणी जी हमारी साथ है अतिथिमा किरी साहब इतना अच्छा बोल लेते हैं आप यू आर वेरी गुड ऑरेटर बहुत लोगों ने इस्तेमाल भी किए आपकी ऑरेटरी के पॉलिटिकल पार्टीज भी आ गए कहीं फंक्शन पे भी आपको बुला लिया मुझे ये जानना है जी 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 बचपन में आपके फेवरेट टीचर कौन थे मेरे फेवरेट टीचर
अब मैं क्या कहूँ, टीचर कहूँ, ये सारा दारोमदार जो भी मैं बात कर रहा हूँ, ये किरमानी बात नहीं कर रहा है आपसे या सारे व्यूअर्स से किरमानी मुखातिब नहीं है, ये उसका तजुर्बा जो हासिल किया मैंने बचपने से लेके आज तक, जो मैं दूसरों को सुनता हूँ, ऑब्जर्व करता हूँ, अच्छाई लेता हूँ, बुराई को भी देखता हूँ, कौन सी अच्छी चीज़ है, ये सबको समेटते हुए मैंने अपने आप पे तजुर्बा किया मैंने। किरी साहब, फिल्मों का शौक है आपको, आपकी कोशिश भी किया फिल्मों में आपको लेने का, क्योंकि आपका जो अंदाज है, बाद में कोई आए नहीं बुलाने या आप गए नहीं? नहीं नहीं नहीं, देखिए यहाँ पे मैं कहना चाहूँगा कि भाई जब हमारे साथी संदीप पाटिल, जब वो फिल्म लाइन में जाने का इरादा किए तो वो हीरो बन चुके थे और डायरेक्टर प्रोड्यूसर सब मिला के राजा साहब उनको कहते थे, तो जब हमको पता चला कि यार ये फिल्म लाइन में जा रहे हैं और ये पिक्चर के हीरो बनने जा रहे हैं, बन चुके हैं और रिलीज होने वाली है, एक्टिंग शुरू हो चुकी है, तो बहरहाल हम मजाक से संदीप पाटिल से कहे कि यार तुम तो हीरो बन गए यार, हमें भी कहीं मौका दे दो यार, बोल के एक मजाक के तौर से हमने एक उड़ती उड़ती बात कर दी उनसे। अब जब हम 83 वर्ल्ड कप फाइनल जीते हैं लॉर्ड्स पे, तो सारा ग्राउंड हमारे दर्शकों से चकाच, ग्राउंड नजर ही नहीं आ रहा था और हर एक खिलाड़ी को वो उन्होंने बुला रहे थे लॉर्ड्स की बालकनी पे टू चीयर अस एक एक के बाद। तो उस मौके पे फारूक इंजीनियर भी हमारे साथ थे हमारे कामयाबी के टाइम पर, तो इन्होंने हमें एक सिगार दे दी, यार ये लगाओ, चुट्टा लगाओ, तो चलो यार विक्ट्री सिगार पीते हैं बोल के हमने वही सिगार, हमें हमारा एक थोड़ा सा फेवरेट था उस जमाने में क्लिंट ईस्टवुड, जो हॉलीवुड के बहुत ही माने हुए स्टार थे और वो कॉबॉय के रोल्स हैट वगैरह डाल के, उनकी भी आंखें छोटी छोटी चीनी आंखें रहती थी और वो जब चुट्टा मुंह में रखते थे तो दांतों के बीच में छबाते थे, तो वो मुझे उनका अंदाज बहुत पसंद आ रहा था, तो जब चुट्टा आया तो हम भी उसी स्टाइल में वो चुट्टे को मुंह में रख के बालकनी पे जाके बोले, मुंह तो नहीं खोला मैं, खोलता तो नीचे गिर जाता, तो बहरहाल हमने हिलाया वो चुट्टा रख के, ये सब देख रहे थे बॉम्बे में बॉलीवुड वाले, अरे अरे यार इसको ये संदीप की पिक्चर में इसको एक रोल देते हैं, यह बड़ा अच्छा नजर आ रहा है। आपने बहुत ही आदर के साथ चंद्रशेखर जी का नाम लिया था, ऑल टाइम ग्रेट, लेकिन इसी क्रिकेट प्रेमी जनता ने उनके नजर के सामने उनका लास्ट टाइम देखा, ऐसा वक्त कि हिंदुस्तान के लिए जिन्होंने गेम खेली, हिंदुस्तान के लिए, हिंदुस्तान को एक लेवल तक ले जाने के लिए उन्होंने प्रयास किया, एट द लास्ट उनकी हालत बहुत खराब थी जी। कहीं ना कहीं लोग बीसीसीआई को क्रिटिसाइज कर रहे थे, कहीं ना कहीं स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री को क्रिटिसाइज कर रहे थे, क्या लगता है आपको, मैं सीधा सवाल, आपका एक्सपीरियंस है, आप एक्टिव भी है, लेकिन आदमी जब एक सफलता की शिखर पे पहुंच जाता है उसके बाद क्या अनुभव रहता है, उसको लगता है कि बॉस जब तक सूरज ऊपर रहता है तब तक लोग सलाम करते हैं, उसके बाद कहीं कम होता जाता है, और ऐसा भी सिचुएशन आता है कि जब आप जैसे दोस्तों ने पैसे इकट्ठा करके ऐसे महान प्लेयर को ट्रीटमेंट के लिए कोई प्रयास किया जाए, ये गंदी सिचुएशन नहीं है? कहीं आपको लगता है कि आप भी एक जमाने के सुपरस्टार, आपको लगता है कि वो मेंटेन नहीं होता है, जो एक प्लेयर की जो देश के लिए खेला है उस प्लेयर की जो एक डिग्निटी है, इट शुड बी मेंटेन अप टू एंड। हाँ जी बिल्कुल, बीसीसीआई जो कि नहीं होता है। नहीं नहीं नहीं, हो रहा है बिल्कुल। बाद में इतना प्रेशर होने के बाद दे हैव प्रेशराइज टू मेक अ पॉलिसी, अदरवाइज वो नहीं था, जब तक चंद्रशेखर जी का किस्सा नहीं आया था आंखें नहीं खुली थी जी। बिल्कुल, देखिए
यहाँ पे एक मुहावरा इस्तेमाल करना चाहूँगा. आप शेर कहने के लिए कहा, मैंने यहाँ पे मुहावरा इस्तेमाल कर रहा हूँ कि ठोकर लगने के बाद ही इंसान संभलता है या कोई भी संभलता है. जब तक के हादसा क्यों न हो तो पता नहीं चलता. जब तक के बच्चा रो के बताए कि मुझे भूख लग रही है, माँ दूध नहीं पिला सकती. तो यहाँ पे हादसा होने का जरिया बना चंद्रशेखर के साथ. और वहाँ पे हाँ चौंके, हाँ भाई ये पॉलिसी आनी चाहिए. सारा एक्सपेंसेस चंद्रशेखर के एक्सीडेंट का जो हुआ है वो बोर्ड ने संभाला और कई स्पॉन्सर्स सामने आए, कई डोनेटर्स सामने आए. तो जिसका ख्याल पूरा चंद्रशेखर की तरफ गया. इतनी खुशी है कि देर से आए दुरुस्त आए. थैंक यू वेरी मच किरी साहब. बहुत ही वक्त कम है, अदरवाइज आपसे बात करें तो मुझे लगता है कि टेस्ट के आप प्लेयर है, 5 डेज वाले हैं, आप वनडे 2020 वाले नहीं है. इतने कम समय में आपके पास जितनी जानकारी है इतनी बातें हम नहीं ले सकते. आशा करते हैं कि आप रेगुलर अहमदाबाद की मुलाकात ले और हमें मौका दे आपसे बात करने का. थैंक यू वेरी मच अगेन किरी साहब. दर्शक मित्रों आती बात किरमानी जी साथ नहीं. एक एवा प्लेयर કે જે ગ્રાઉન્ડ પર તો એટલા ચીયરફુલ હોય છે, એટલા એનર્જેટિક હોય છે, પરંતુ જ્યારે રૂબરૂ મળો તો પણ એવું લાગે કે યસ, વારે વારે મળવાનું મન થાય તેવા કિરમાણીજી. વક્તની પાબંદીના કારણે કાર્યક્રમને અહીંયા સ્ટોપ કરીએ છીએ, પરંતુ નેક્સ્ટ ટાઈમ જ્યારે પણ આવશે અમે પ્રોમિસ લઈએ છીએ કે આપ જરૂર હમે મોકા દેંગે બાત કરને કા. ફરી મળીશું નેક્સ્ટ એપિસોડમાં એક નવા અતિથિ સાથે. ત્યાં સુધી રજા આપશો. નમસ્કાર. થેન્ક યુ વેરી મચ અગેઇન. We'll be right back.